हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग। आज हम अपने इस खटारा पड़े हुए आरसी प्लेन को रिपेयर करेंगे, इसकी बैटरी को रिपेयर करेंगे, उसको उड़ाने की कोशिश करेंगे और देखेंगे कि ये उड़ता है कि नहीं उड़ता है। जबकि ये बहुत ही पुराना बना हुआ प्लेन है, इसको कम से कम 4 महीने हो चुके हैं और मैं इसको इतने बार उड़ा चुका हूँ कि मैं क्या बताऊँ। बट ये प्लेन इतना सॉलिड है ना, अभी तक ये मेरे साथ है और अभी भी उड़ता है, बहुत अच्छे से उड़ता है। बस इसको थोड़ी बहुत रिपेयर करने की जरूरत पड़ती है। अभी प्रॉब्लम ये आई है कि इसकी बैटरी बिल्कुल भी काम नहीं कर रही है, जिसकी वजह से बिल्कुल भी थ्रस्ट नहीं बना पा रहा है। तो अब हम इसको देखेंगे, चेक करेंगे कि क्या प्रॉब्लम है। तो यहाँ पे उसके टर्मिनल का अलग ही चल रहा था, पूरा अलग हो चुका था टर्मिनल यहाँ पे। तो हमने उसको अच्छे से सोल्डर कर दिया है अच्छे से। अब बैटरी को हम चार्ज करेंगे और चेक करेंगे। ठीक है, तो मैंने बैटरी का वोल्टेज चेक किया तो 12.40 वोल्ट बता रहा था, जो कि ठीक है। 12.60 वोल्ट होना चाहिए मैक्सिमम, बट कैपेसिटी कम हुई है, कोई बात नहीं। ठीक है, अब हम इसको चार्ज करते हैं, फिर हम इसको इंस्टॉल करेंगे प्लेन में और देखेंगे कि ये अप्लाई कर पा रहा है कि नहीं कर पा रहा है। तो देखिए यहाँ पे 3 सेल बैटरी है, तो हमने इसको अच्छे से चार्ज कर लिया है। अब हम इसको इंस्टॉल करेंगे प्लेन में। तो दोस्तों, आपको भी बहुत ही ज़्यादा क्यूरियोसिटी है आरसी प्लेन बनाने में, उसकी फ्लाइंग में। लेकिन आप लोगों को कोई गाइडेंस नहीं है, कुछ नहीं है, आप लोग एरोडायनेमिक्स नहीं समझ पाते हैं, आप लोगों को बेसिक्स नहीं क्लियर है। तो आप कमेंट करके ज़रूर बताइए इस वीडियो में, ताकि मैं आपके इस पूरे डाउट्स के ऊपर एक वीडियो बना सकूं और आपको बहुत ही अच्छी तरीके से उस पर अंडरस्टैंडिंग मिलेगी। तो फाइनली हमने यहाँ पे अपनी बैटरी को इंस्टॉल कर दिया है। अब हम इसको अच्छे से टेप से कवर कर दे रहे हैं, ताकि ऊपर आसमान में उड़ते वक्त खुले ना और कोई प्रॉब्लम ना हो हमारी बैटरी को। क्योंकि क्योंकि बैटरी इतनी ज़्यादा सेंसिटिव होती है, इतनी ज़्यादा कमज़ोर होती है कि अगर आपका प्लेन क्रैश करता है तो वो पचक जाएगी, ख़राब हो जाएगी, बिल्कुल भी यूज़ेबल नहीं रहेगी। तो यहाँ पे हमारा प्लेन रेडी हो चुका है एकदम। फाइनली अब मैं उसके कनेक्शंस कर रहा हूँ ईएससी के बैटरी के साथ और हमारा प्लेन स्टार्ट हो चुका है यहाँ पे अच्छी तरीके से। आप उसकी साउंड भी सुन सकते हैं, किस तरीके से मोटर साउंड कर रही है इसकी। चलिए हम इसको उड़ा के देखते हैं। ओह नो गाइस, फिर से वही प्रॉब्लम है, बैटरी लोड नहीं ले पा रही है। इस केस में मुझे नई बैटरी अब लेनी ही पड़ेगी। तो चलिए मैं अगली वीडियो बनाता हूँ, तब नई बैटरी आती है। जब तक ये देखिए बच्चे किस तरीके से मेरा प्लेन उठा के लेके आ रहे हैं, बहुत ही अच्छा लगता है सब देख के। बच्चे बहुत क्यूरियस होते हैं सब चीज़ें देख कर और उनको भी इंस्पिरेशन मिलती है बिल्कुल। बहुत बहुत धन्यवाद।